चलो जी, पिंजरे की सफाई का टाइम आ गया है। इनको साफ़ करें, साफ़ करना बड़ा ज़रूरी है। चलो जी चलो, पानी अच्छे से लगा देते हैं और इसकी अच्छी से सफाई करनी लाजमी है ताकि इनके अंदर जरासीम वगैरह ना बने। इनको भी नहला देते, थोड़ा सा गर्मी बहुत है। नहा लो नहा लो नहा लो, तुम भी नहा लो, साफ़ हो जाओ तुम भी। फिर इनके बाद इनके ना ज़रा पानी छानी साफ़ करके दोबारा से इसको भी साफ़ करके दोबारा रखेंगे। क्योंकि ऐसा करते हैं, इनको तो जो है ना ज़रा बाहर निकाल लेते हैं।